ये हैं इंडिया में रहने वाले गुरुमूर्ति, जो ब्रश से नहीं बल्कि टाइपराइटर से पेंट करते हैं। गुरुमूर्ति एक बैंकर हैं, लेकिन उन्हें पेंटिंग का शौक था। वो अच्छी पेंटिंग करते थे, लेकिन अनसक्सेसफुल थे। लेकिन एक दिन उनके दिमाग में एक आइडिया आया कि पेंटिंग के लिए वो टाइपराइटर का यूज क्यों नहीं करते। लेकिन टाइपराइटर से पेंटिंग करना बहुत ही कठिन काम है, क्योंकि टाइपराइटर में इरेज बटन नहीं होता। एक छोटी सी गलती का मतलब है कि आपको फिर से शुरू करना होगा। लेकिन गुरुमूर्ति ने हार नहीं मानी और टाइपराइटर से ही 100 से अधिक पेंटिंग बनाई, और सभी एक से बढ़कर एक। लोगों को गुरुमूर्ति की पेंटिंग बहुत पसंद आई। अब वह बैंक से रिटायरमेंट लेकर फुल टाइम टाइपराइटर आर्टिस्ट बन गए हैं। भीड़ से अलग दिखने वालों में से गुरुमूर्ति एक हैं। आपको चीजें अलग तरीके से करनी होंगी। क्या आपको गुरुमूर्ति के बारे में पता था? तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। मिलते हैं ऐसा किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए फैक्ट सिटी।